कमेंट कर करके साउंड इफेक्ट कलेक्ट करना छोड़ दो, क्योंकि मैं तुम्हें एक ऐसे वेबसाइट बताऊंगा जहां तुम्हें कमेंट की नहीं, सिर्फ प्ले दबा के सुनने की और डाउनलोड करने की नीड है। इस वेबसाइट में तुम्हें सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएगा जो आज तक तुमने सुनी भी होंगे, और कुछ ऐसे जो आपको कोई खबर ही नहीं। ऐसे साउंड इफेक्ट की ही तुम्हें नीड है जो आपको सबसे अलग बनाएंगे। इस वेबसाइट का नाम है myinstance.com, जहां पर तुम्हें सारी साउंड इफेक्ट फ्री में मिल जाएगा। तो इस वीडियो को अपने सारे क्रिएटर्स दोस्तों के साथ शेयर कर दो।